दस रुपये पाने थे पहले, बाहर जाना दस रुपये पाई जाना था। चेक करना पहले पोस्ट पेटी है प्री पेटी है सर नंबर बस अपने फोन दे नंबर एक ला नंबर एक ला नया नंबर एक लाने को नब्बे से सी पासपोर्ट की इसने हेलो क्या ने ओदा मैं अच्छा मैं फिर एक प्री टू पोस्ट कराना कुछ ना रो प्री टू पोस्ट करवा कुछ ना आया चल मैं थल जा ना करवाना पैसे नहीं मैं बागी हुई है अजकल ठीक है ठीक है ठीक है मुन्ने भी है तू अब लाया सी ना तह जा यार बहुत गुस्सा आना याद है मैं स्विच ऑफ करूं जय श्री राम सर तो हो गया भाई काम सारा
مزن آئی جانا ماری جگر چلو بیٹھا نا کلا ہی ٹھیک آیا میں رک دو منٹ خالی رک شوٹ دا آرڈر ہو گیا شکر ہے چلو شوال ہیلو سر بڑا کمینا لیتے نا تم کہڑے ویلے منگیا سا ہمارے لیے بھی